ये खोल के अलग कर लिया है, अभी इसमें ये फिट करना है। ऐसे कुछ डालने की कोशिश करेंगे। सो इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा दिया मैंने और अब ये अंदर जा रहा है। सो ये डल गया है, इसको अभी पैक करना है बस। इसका जो ये नट है ये टूट चुका है अंदर का, इसको वापस रिप्लेस करना पड़ेगा, अदरवाइज़ अच्छे से टाइट हो जाएगा ये। नहीं तो जब तक इसको टाइट मतलब हम ये नहीं करेंगे रिप्लेस, तब तक ये टाइट नहीं होने वाला। सो ये क्या कहते हैं ना, इसके अंदर के जो कान है इसके टूट गए हैं। थोड़ा ऑयल डालने के बाद हमको इसको इसमें लपेट देना है और घुसेड़ देना है अच्छे से। तो दोस्तों दोनों साइड का लग चुका है। ये वाला नट आपको बोला था अंदर के कान तोड़ चुके हैं, तो ये नहीं फिक्स हो रहा है। सो इधर वाला काफ़ी मुशक्क़त हुआ लगाने में, बहुत दिक्कत वाली बात हो गई। मुझे बहुत टाइम लग गया इसको लगाने में, क्योंकि ये जो मुठ पूरी बाहर निकालना पड़ा, उसके बाद लगा के फिर इसको वापस इन करना पड़ा। सो ऐसा कुछ है अभी अपना एक्सपल्स का सीन। कल जो है हम यहाँ पर एक चार्जिंग का पोर्ट रखने वाले हैं। एक वायर जो मैंने लिया है मेल फीमेल, वो सीधा यहाँ से ऐसा अंदर टंकी के नीचे से ले जाकर यहाँ पर जो सीट के नीचे एक क्या कहते हैं कनेक्शन है, वहाँ हमें जोड़ना है और यहाँ से हम सेना चार्ज करेंगे। बाकी ये मोबाइल के लिए रहेगा, तो ये हम कल करेंगे। होप कल का वीडियो फटाक से आ जाए।